शाम को गर्म करके पिया है खाना खाने के बाद। ठीक, दादा कब से है आपको तुम्हारा? चल भी में उखड़त के कबार आती है, कफ निकलता है, खांसी आती है, सूखी के गीली? गीली, पीला सफेद, सफेद आता है। और यहाँ सीटी बजती है गले में, सुर सुर की आवाज आती है। अच्छा, यहाँ से कितना चलेंगे जो आपको श्वास उखड़ जाती है? 10 कदम चलती है तो श्वास उखड़ जाती है। इससे पहले धीरे धीरे सूख रही है एकदम से? अच्छा, इससे पहले दवाइयाँ खाई थी आपने? अंग्रेजी दवाइयाँ जो कोरोना के बाद वही ना आपको श्वास के पहले और पहले से हैं? चावल, पापड़, पोहा, खिचड़ी टोटली बंद। चावल से कोई भी संबंधित चीज नहीं खाना है आपको, चाहे चावल हो, चाहे पापड़ हो, पोहा हो, खिचड़ी हो, बिल्कुल टोटली बंद। फेफड़े से जब तक पीला कफ नहीं निकलना चालू हो जाएगा, जब तक आराम नहीं होगा। अपन को पीला कफ निकालना है। आपके फेफड़ों पे है ना कफ जम चुका है और सांस लेने में वहीं से दिक्कत हो रही है आपको, है ना? तो आप इसको रेगुलर पीजिए और हर मंगल को आना है। ठीक, आज आप देखो कितनी पीने के बाद कितना आराम हो रहा है। अगले मंगल तक आप हमें बताना है कि हमें आप कितना आराम हो चुका है। जब कोई काम करे तो मुँह पे कपड़ा बांध ले, धूल मिट्टी नाक से अंदर ना जाए। ठीक, मेहनत का कोई काम ज़्यादा करना नहीं है। हाँ, अभी नहीं करना है फिलहाल, 1 महीने तक थोड़ा सा रिलैक्स होना है आपको। परहेज भी 1 महीने तक, जब तक दवाई खा रहे हैं 6 महीने तब तक परहेज चलेगा आपका। 6 महीने 6 महीने तक। तक परहेज चलेगा। 6 महीने तक आपको चावल, पापड़, पोहा, खिचड़ी टोटली दूर रहने से। बीड़ी कम पीजिए, बीड़ी बिल्कुल कम कर दो, है ना? कचूरा गिला में कम कर दो, फिर तो रेगुलर में लाइन पे आ जाए तो फिर कोई दिक्कत नहीं रहेगी। आपको श्वास की शिकायत है कि हाँ